का हाँ रेडी। अरे देखना देखना देखना, पकड़े रखना इधर ही, इसके लिए बोला अभी नीचे से डालना उंगली। ऐसा जरूरी नहीं है यार, पकड़ो तुम नहीं और डाल दो उसके थैली के अंदर। अच्छा ठीक है, अभी निकालो आराम से। अच्छा फंसा है ना गल? बहुत अंदर घुस गया इसमें। हाँ चलो लेके आओ, तगड़ा पकड़ा है पूरा। लेके गया था क्या? तेरे को बराबर समझ में आया। अपन पकड़ता था ना उधर तालाब में। हाँ अरे इधर इधर ही रखो, नीचे कपड़ा दो क्या? पकड़ते हो बराबर आइडिया से। रुक जाओ, कपड़ा दो क्या? मैं पकड़ूंगा इसको, तुम पकड़ो। नहीं नहीं, वैसे तो गल फंस जाएगा वो मुंह मुंह में, मालूम है। लगा क्या? नहीं आराम से ऐसा इधर से नीचे डाल दो। इसका ऐसा जगह फंसा है ना, हाँ निकल नहीं सकता जल्दी से ना।